हार्ट मर्मर हार्ट की कुछ अलग किस्म के साउंड्स रहते हैं। नॉर्मली हार्ट में हमें दो किस्म की साउंड्स सुनाई देते हैं, जिसे अपन S1 S2 कहते हैं। इसके अलावा कभी कभी जब रक्त तेजी से प्रवाह होता है तो वह एक खास किस्म की ध्वनि पैदा करता है, जिसे अपन हार्ट मर्मर कहते हैं। यह कभी कभी नॉर्मल भी रह सकता है, जैसे बच्चों में यह आमतौर पे सुनाई देता है, कभी कभी ये बड़ों में भी सुनाई दे सकता है, जिसको अपन इनोसेंट मर्मर की कैटेगरी में डालते हैं। कभी कभी ये पैथोलॉजिकल रहते हैं, और ये जब पैथोलॉजिकल रहते हैं तो ये बड़ी समस्या हो सकता है। यह हार्ट किस उम्र के व्यक्ति को है उसके हिसाब से निश्चित किया जाए। अगर ये नए जन्मे बच्चे में होता है तो इसका मतलब है कि बच्चे के दिल में छेद है, या ये अगर बड़े बच्चों में होता है तो भी ये दिल के कुछ छेदों के बारे में ही वर्णन करता है। अगर ये बड़े लोगों में पाया जाता है तो ये आमतौर पर वॉल की एब्नॉर्मलिटीज रहती है, जो कि सुनाई मर्मर के रूप में दे सकते हैं। जब भी ऐसा हो तो आप कृपया अपने हार्ट के डॉक्टर से मिलें और अपना हार्ट का इको का चेकअप करें।